शुरुआती दौर बहुत कठिन होता है मैकेनिकल लाइन, बहुत ही ज्यादा कठिन होता है, लेकिन जो टिक गया ना वो सीख गया। इसीलिए हम कहते हैं कि अगर बाज की तरह उड़ना है तो तितलियों का साथ छोड़ना पड़ेगा। आप कोई भी काम सीख रहे हो, दिल से सीखो, मेहनत से सीखो। इतना मेहनत करो ना, इतना मेहनत करो कि लोग आपको कहने लगे कि इसे प्यार हो गया है मशीनों से, क्योंकि आगे